बात करते हैं फीचर्स की, तो इस बाइक के अंदर आपको ऑल एलईडी सेटअप और एग्रेसिव डीआरएल्स मिल जाते हैं और इस बाइक के अंदर आपको फुल्ली डिजिटल टीएफटी कलर डिस्प्ले मिल जाती है, जिसके अंदर आपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं और इस बाइक के अंदर आपको कनेक्टिविटी और टर्न बाय टर्न नेविगेशन का भी फीचर मिल जाता है। बात करते हैं सिटिंग पोजीशन की, तो इस बाइक के अंदर आपको वाइड हैंडल बार मिल जाता है और एकदम एग्रेसिव सिटिंग पोजीशन मिलती है। और बात करते हैं 650 सीरीज के बारे में, तो इस बाइक की प्राइस सबसे कम है क्योंकि इस बाइक के अंदर आपको 2 सिलेंडर्स मिलते हैं। बाकी आपको ट्रायम्फ की ट्राइडेंट में 3 सिलेंडर और सीबी 650 में आपको 4 सिलेंडर इंजन मिलता है। लेकिन लुक्स के बारे में बात करते हैं तो इस बाइक के लुक्स सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव और सबसे ज्यादा एग्रेसिव हैं। आपको 650 सेगमेंट में कौन सी बाइक सबसे अच्छी लगी, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए फॉलो करें, सब्सक्राइब करें एंड एंजॉय योर लाइफ।